ये देखें जी, ये किचन है हमारा। तो ये देखें, ये चाय का सामान रखा हुआ है। तो ये चाय, ये देखें जी, चाय बन रही, ये देखें, ये चाय बन रही है। तो ये कप रखा हुआ है ये सारा। तो आज बारिश बहुत हो रही है, सुबह से ही बारिश हो रही है। तो आज पकौड़े बना रहे हैं साथ चाय के साथ। तो फिर हम देखेंगे कि शाम को क्या कढ़ाई बनती, किस चीज़ की बनती है, मटन या बीफ की बनेगी क्या। तो अभी हम आपको बताते हैं कि ये देखें जी, ये सारा अभी चाय बनाते इसके बाद वो बच्ची बनाएगी वो कढ़ाई। तो फिर इंशाल्लाह आपको वो भी दिखाएंगे कि ये आज कैसी बनी है। तो वो आज मटन की बनाते हैं ज़्यादातर, तो यही है, मटन ही बनाएंगे। तो इंशाल्लाह वो मटन की बनाकर फिर आपको दिखाते हैं कि ये क्या है। ओके।